हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल होमियो वेलनेस 1755। आज मैं आपको बताऊंगी सर्दी खांसी के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन विजल मिक्सचर के बारे में। विजल कंपनी का विजल मिक्सचर है, ये आपको आसानी से सभी होम्योपैथी शॉप में अवेलेबल है। आप कहीं से भी इसे परचेज कर सकते हैं मात्र 225 रुपये में। इसे हमेशा अपने घर में रखें। अगर आप बच्चों के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो 5 ml 3 to 4 टाइम्स इन अ डे, मतलब 5 ml 3 से 4 बार। और अगर बड़ों के लिए यूज़ कर रहे हैं तो 10 ml 3 to 4 टाइम्स इन अ डे, मतलब 10 ml 3 से 4 बार। इसे हमेशा अपने घर में रखें। होम्योपैथी मेडिसिन है, पूरी तरीके से सुरक्षित है।